Make sure that you are writing your admission number along with only, then from tomorrow I will give you entry in my class. Otherwise, you will leave the class yourself. Otherwise, I will make your exit. Right? So better to write your admission number as well. Root 3 is equal to 1.732. Then all the students, they have come from the lab. Anyone who is outside? Then approximate value of 2/√3 is. So let us have explanation of these MCQs using having with their options. First, A option 14/11, B option 126/17, C 14/15, and D is 13/16. Solve karo isko. Do you agree with the Gurupal? He's saying A option. Let us solve it. Solve karne ka tarika hume aata hai. X liya isko. Open it at least 3 times. Bar remove kar diya. There are 2 digits under the bar. So multiply by 100. Decimal shift to 2 places towards right side. Subtracting 99x is equal to 126. 126/99. A is the correct option, 14/11. You know the way that this bar has to be removed. At least 3 times the bar digits are to be repeated, block digits. Multiplying both sides with 100, decimal shifts on the another side, 2 places right. As many digits are repeated under the block, same zeros will be multiplied both sides. If they had it been 3 digits under the block, we have to multi, it would have been 1000. Okay? A option. This step subtracted here. This is equation number 2. This is first. Subtracting. So 2 minus 1, it is giving you 14/11. Next, let us start with question number 2 with their options. 529/161 in the standard form. 25/16. 23/7. 23/6, 21/19. What do you know by standard mean? What do you mean by standard mean? Standard form is simplest form. Meaning kya hota? We do the cutting till the cutting is possible. Right? So if you see 529/161, this is directly to 23's table. This is 23/7. Directly on 23's table, when you are doing cutting, you are getting it to be 23/7. This is Anji 23 ke table pe directly. Right? Directly on the table of 23, I am doing the cutting. So I am getting the standard form. Standard form means we have to do the cutting of the rational number till it is possible. जब तक पॉसिबल है तब तक कटिंग करते जाएंगे. चलिए नेक्स्ट. थर्ड, विच रैशनल नंबर लाइज बिटवीन √2 and √3? ए ऑप्शन √2 + √3/2. बी ऑप्शन √2 × √3/2. सी ऑप्शन 1.5. एंड डी ऑप्शन 3.4. Anshya, can you give the answer? First one. Hanji Gurupal. First one.
Everyone agree with Anshya? Anyone who is disagree with this answer from the online student? That rational number between root 2 and root 3 is this one. This is wrong. आने दो पेपर में गलत सारे आधी आधी से क्या पूरी जनता इसको गलत करके है. लेट मी टेल यू हाउ यू आर गिविंग द आंसर फ्रिक्शन ऑफ सेकंड यूजिंग द फॉर्मूला एंड लेट मी टेल यू हाउ इट इज गेटिंग रॉन्ग. सी व्हेन आई एम टॉकिंग अबाउट रैशनल नंबर बिटवीन रूट टू एंड रूट थ्री हमने जो फॉर्मूला किया था हमने किया था रैशनल नंबर बिटवीन टू रैशनल नंबर ए एंड बी इज डिफाइंड बाय द फॉर्मूला ए प्लस बी बाय टू. बट यहाँ पे रैशनल नंबर्स के बीच में नहीं है किसमें है आप चलो अभी हम जरा इसको और एक्सप्लेन करें. रूट टू रैशनल है कि इरेशनल? रूट थ्री सम ऑफ टू इरेशनल? इरेशनल. ये तो ऑप्शन ही खत्म हो गया. मल्टीप्लाई ऑफ टू इरेशनल? इरेशनल. क्योंकि आपको मैंने क्या बताया था अभी इसको एक्सप्लेन करती हूँ. मैंने आपको बताया था कि जब भी रैशनल और इरेशनल की जंग होगी हमेशा इरेशनल जीतते. ठीक है रैशनल और इरेशनल में से इरेशनल. ठीक है सो व्हेन वी आर मल्टीप्लाइंग रूट टू प्लस व्हेन वी आर एडिंग रूट टू प्लस रूट थ्री वी विल गेट इरेशनल. इरेशनल और इरेशनल में सम मल्टीप्लाई डिवीजन वी गेट इरेशनल नंबर. ठीक है सो दिस ऑप्शन इज अगेन रॉन्ग बिकॉज इट विल गिव अस इरेशनल. And if I'm talking about 3.4, you know what is the decimal expansion of root 2? This is 1.414. What is the decimal expansion of root 3? 1.732. So which rational number lying between these two? 1.5 is the correct answer of this MCQ. Right? Tanish, any problem? So blindly the student, they used to tick it. But it is not so. You have to think. That this is irrational and we need a rational number. Okay, chaliye next. If root 3 is this, then approximate value of 2 by root 3 is 2.1549, 1.1546, 3.1549, 7.154. Whenever we are having the root in the denominator, what concept we are applying? Rationalizing the denominator. Because to omit the root from the denominator is our target and that will be achieved only through the rationalization. So let us see. 2 by root 3. This is 2 by root 3 into root 3 into root. Pehle batao, ye step sabko yaad hai? Jo bhi niche hota hai, usko upar bhi multiply and niche bhi. You are getting 2 root 3 over 3. You are reaching here. Now root 2, 3 ki value aapko di hui hai. Kitni? 1.732. Put kar do isko. 2 into 1.732 over 3. Multiply karein. Over 3. This will be 1.1546 after doing the calculation will be the correct answer. So we are going with option B for this MCQ answer. We are going with option B. Dekho, this is the question. This is the concept and this is the answer. And in exam, you have to root through the concept. And then getting the correct option. That means concept of the chapter should be on the tips. Only then you will attempt the MCQ. You have to root through the concept to get the right option. Otherwise, you have to root through this. ठीक है? पहले का क्या आंसर है? 2. ठीक है? 2. Second का 3 like this. So we should not root through the invalid, you can say circumstances or conditions or ways. We should root through क्या कॉन्सेप्ट. ठीक है रैशनलाइजिंग द डिनोमिनेटर जो भी नीचे है उसको ऊपर भी मल्टीप्लाई किया नीचे भी मल्टीप्लाई किया गेटिंग द आंसर राइट. चलिए नेक्स्ट 4 एमसीक्यूज आई एम गोइंग टू पुट ऑन द बोर्ड. नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 5.
नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ लिख लो कॉपी पे, शायद काम आ जाए पेपर में। हाउ मेनी इंटीजर्स, हाउ मेनी इंटीजर्स, और अर्शदीप जी लिख लो, आर देयर बिटवीन टू कंसेक्यूटिव इंटीजर्स। हाउ मेनी इंटीजर्स आर देयर बिटवीन टू कंसेक्यूटिव इंटीजर्स। नेचर ऑफ डेसिमल एक्सपेंशन ऑफ रूट फाइव इज, इरेशनल नंबर बिटवीन रूट थ्री एंड रूट फाइव इज, which of the following is irrational? ek minute book dena mujhe, answer which of the following is irrational? let us have the solution with the MCQ's options. How many integers lying between two consecutive integers? Yes, beta, you tell second bench bar pe. How many integers lie between two consecutive integers? टू। लवण्या, हाउ मेनी इंटीजर्स लाई बिटवीन टू कंसेक्टिव इंटीजर्स? टू। गौरव, जीरो। सी ऑन द नंबर लाइन, टू कंसेक्टिव इंटीजर्स, दो कंसेक्टिव इंटीजर के बीच में कोई इंटीजर है? फिर देख लो, सिक्स सेवन्थ फिफ्थ में भी करते थे हम, नाइन्थ में आके हमें पता ही नहीं चलता। ऐसे ही एमसीक्यूज आपको आने हैं कि आपको आपकी सिक्स सेवन्थ में पढ़ी हुई चीजें भी आप रिकॉल नहीं देखो घुमा फिरा के। सो बिटवीन टू कंसेक्टिव इंटीजर्स देयर लाई नो इंटीजर, सो जीरो इज द करेक्ट आंसर। व्हाट इज द नेचर ऑफ डेसिमल एक्सपेंशन ऑफ रूट फाइव? प्लीज टर्मिनेटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग, रिपीटिंग, उठना वहां से, इधर आ जाओ। आई सेड कम हियर। नॉन टर्मिनेटिंग, नॉन रिपीटिंग, नन ऑफ द अबव। हृदय, which option will be correct? root 5 ki decimal extension, terminating, jis karan decimal extension of root 5, why so? answer theek bataya aapne, reason kya hai? reason bhi bata do jisne bataya answer. ishan, what is the reason? रूट फाइव की डेसिमल एक्सटेंशन नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग क्यों होगी? चुप चुप चुप, हैंड डाउन। बिकॉज रूट फाइव इज एन इरेशनल नंबर एंड इरेशनल नंबर्स डेसिमल एक्सटेंशन इज ऑलवेज नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन, irrational number between root 3 and root 5, this is 3.801001, so B option is 4.80101,
सी ऑप्शन इज 4.801001 सो 1.801001 एंड सो वी वांट टू सी इरेशनल नंबर बिटवीन रूट 3 एंड रूट 5 सो वी आर हैविंग लिटिल नॉलेज अबाउट रूट 3 इट इज 1.732 एंड रूट 5 2 पॉइंट समथिंग ठीक है सो 1.73 एंड 2 पॉइंट डी ऑप्शन सो उनका साइन होना चाहिए साथ में डी ऑप्शन इज द करेक्ट वन इट इज कमिंग बिटवीन रूट 2 एंड रूट 3 एंड मोरओवर 2.218 समथिंग अदरवाइज यू कैन फाइंड द स्क्वायर रूट आपने फाइंड किया हुआ 8 में है ना पेपर में अगर नहीं पता होगा तो आप फाइंड कर सकते हो यू कैन कमी होगी हाँ बिल्कुल ठीक रूट 9 की अगर 3 होती है तो रूट 5 की कमी होगी उससे राइट दीज आर द ट्रिक्स दैट यू कैन यूज इन एग्जाम राइट चलिए नेक्स्ट विच ऑफ द फॉलोइंग इज इरेशनल हमने किया था कि जब रैशनल एंड इरेशनल पे ऑपरेशन होगा देन आंसर विल ऑलवेज बी इरेशनल और जब दो इरेशनल के बीच में ऑपरेशन होगा इट कैन बी रैशनल एज वेल एज इरेशनल हमने एग्जांपल्स किए हुए हैं सारे सो वी आर डूइंग विच ऑफ द फॉलोइंग इज इरेशनल फर्स्ट इज 2 माइनस रूट 5 सेकेंड इज 3 प्लस रूट 23 माइनस रूट 23 नेक्स्ट इज 2 root 7 over 7 root 7. कुरशान कम से कम मैं आपसे नहीं ऐसी मतलब चीजें एक्सपेक्ट करती हूँ आप हंस रहे थे उसको जी चलिए यस वी वांट टू सी दैट विच आउट ऑफ दिस 4 इज इरेशनल हाँ जी ख्वाहिश कैन यू टेल द आंसर विच इज इरेशनल धैर्य Which of the following is irrational? C option, अभी देखना जरा देखा ऐसे MCQs आने हैं कि आपको पता ही नहीं चलना ये तो रैशनल है कटिंग होगी फिर इसको देख फर्स्ट तो सेकंड में भी तो रूट बैठा हुआ है वो क्यों नहीं नहीं तो यहाँ पे भी तो रूट है कैंसिल हो जाएगा 3 प्लस रूट 23 माइनस रूट 23 कट कैंसिल दिस बिकम्स रैशनल कटिंग के बाद ये भी रैशनल टर्मिनेटिंग ये भी रैशनल बचा क्या ये बिकॉज रैशनल माइनस इरेशनल ऑलवेज एंड इरेशनल लेट अस डू द नेक्स्ट वन बाय रूट 7 माइनस रूट 6 इज इक्वल टू व्हाट इज द नेचर ऑफ माइनस 5 प्लस 2 रूट 5 माइनस रूट 5 नेक्स्ट इफ x इज इक्वल टू 7 प्लस 4 रूट 3 देन व्हाट इज x plus 1 by x. Value of 256 raised to power 0.16 multiplied 256 raised to power 0.09. Options are
रूट सेवन प्लस रूट सिक्स ओवर फाइव, रूट सेवन प्लस रूट सिक्स रूट सेवन माइनस रूट सिक्स रूट सेवन इंटू रूट सिक्स. हाँ जी हृदय प्लीज स्टैंड अप बेटे. लेट मी नो व्हेन वी आर हैविंग रूट्स इन डिनोमिनेटर व्हिच कॉन्सेप्ट वी अप्लाई देयर. Whenever we are having roots in the denominator, which concept we use to apply? हमने किया था ना कि अगर डिनोमिनेटर में रूट होगा तो उसको खत्म किया जाएगा. किस कॉन्सेप्ट से? इनको प्लस में ले जाएंगे. कहां ले जाएंगे? कहां ले जाएंगे? We will do the rationalization of denominator. अगर ये माइनस है तो प्लस लगा के ऊपर भी मल्टीप्लाई एंड नीचे भी मल्टीप्लाई. This is called rationalizing the denominator. वन के साथ इसको मल्टीप्लाई करेंगे, it will be as it is. And denominator में write both the terms collectively. Like this. हाँ जी. पहले जो मैं explain कर रही हूँ उसको देख लो. ऐसे आपको कुछ समझ नहीं आएगा, वो तब पता चलेगा जब मैं उसको करवाऊंगी. जब लोग धरती से मार्स की तरफ बढ़ते हैं ना, तो अगर वो पीछे देखते रहे तो फिर तो हो गया काम. चलिए तो ये बना रूट सेवन प्लस रूट सिक्स. नीचे सॉल्व करने का तरीका क्या है? कौन सी आइडेंटिटी? a माइनस बी ए प्लस बी. क्या होती है? ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर. दिस इज ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर. दिस बिकम्स रूट सेवन प्लस रूट सिक्स. स्क्वायर एंड रूट गेट, स्क्वायर एंड रूट गेट कैंसिल. रूट सेवन प्लस रूट सिक्स ओवर वन. विच ऑप्शन इज करेक्ट? बी ऑप्शन. With this concept, rationalizing the denominator after solving, we are going with option B. Okay? यही करने के options. हाँ जी बिल्कुल. अगर आप क्लास में डिसिप्लिन बिहेवियर कर रहे हो तो आपको स्टैंड करने की मेरा कोई वो टारगेट ही नहीं बनता. मैं कहती हूँ दो नंबर कम ले लो चलेगा, पर डिसिप्लिन में अगर आपका जीरो हो गया ना तो नोबडी विल एडमायर यू, नोबडी विल अप्रिशिएट यू. चलिए सेकंड, व्हाट इज द नेचर ऑफ दिस नंबर? लेट मी गिव यू द ऑप्शन. नेचुरल नंबर, इंटीजर, होल नंबर, रैशनल, इरेशनल. हाँ जी ईशान, व्हाट काइंड ऑफ नंबर इट विल बी? नेचुरल, इंटीजर, रैशनल, इरेशनल. इरेशनल ईशान इज सेइंग. लेट मी एक्सप्लेन. मैंने आपको जब ऑपरेशंस करवाए थे इरेशनल नंबर पे, मैंने बोला था बैठ जाइए बेटे, इफ अंडर द रूट सेम नंबर इज देयर देन यू कैन डू एडिशन, यू कैन डू सब्ट्रैक्शन एज वेल. हियर अंडर द रूट सेम नंबर्स आर देयर, प्लस माइनस माइनस. टू रूट फाइव में से एक रूट फाइव गया, कितना बचा? वन रूट फाइव. वन रूट फाइव, सो माइनस फाइव प्लस रूट फाइव. माइनस फाइव इज रैशनल. धैर्य, लुक एट द बोर्ड. Minus 5 is rational and root 5 is irrational. And rational plus irrational is always irrational. जब rational और irrational की जंग होगी, जीत हमेशा irrational की होगी. याद रखना, अगर कोई भी ऐसा क्वेश्चन आता है पहले सिंप्लीफाई करो फिर आंसर दो. Had it been like this, तब क्या होता? कट हो जाता. बचता क्या? तो फिर रैशनल हो जाता. Is it okay? ये देखो रिपोर्टर्स आए हुए हैं दो अपना अपनी करने रिपोर्टिंग. यस
x is equal to 7 plus 4 root 3, then x plus 1 by x is 13, 14, 15, 16. अब मैं एक चीज आपको बता दूं, जस्ट अ मिनट वेट. व्हेनेवर यू आर क्वेश्चन लाइक हैविंग क्वेश्चन लाइक दिस x प्लस वन बाई एक्स, तो एक चीज याद रखना, कभी भी डायरेक्ट कैलकुलेशन मत करना कि पहले x लिखा फिर 1 बाई एक्स. फर्स्ट ऑफ ऑल कैलकुलेट 1 बाई एक्स. 1 बाई एक्स इज, उसके बाद में आपको एक ट्रिक भी बताऊंगी. नाउ अंडर रूट इन द डिनोमिनेटर. हृदय व्हाट टू डू, रूट इन द डिनोमिनेटर. जब रूट आ जाता है डिनोमिनेटर में क्या करते हैं, अभी तो किया पिछले स्टेप, रैशनलाइजेशन, चेंजिंग द साइन. इन द न्यूमिनेटर इट इज 7 प्लस माइनस 4 रूट 3. इन द डिनोमिनेटर फॉर्मूला लगाओ a प्लस बी ए माइनस बी. ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर. सो यू विल बी हैविंग 7 माइनस 4 रूट 3. अब ये जो स्क्वायर है इट विल बी गिवन टू बोथ ऑफ द नंबर. 4 को मिला 16, रूट 3 का स्क्वायर 3, 16 इंटू 3 48. सो यू आर लेफ्ट विद 7 माइनस 4 रूट 3. यू गॉट 1 बाय x, इट्स आंसर इज 7 माइनस 4 रूट 3. सो लेट अस ऐड दीज टू. वी नीड x प्लस 1 बाय x. दिस इज 7 प्लस 4 रूट 3 प्लस 7 माइनस 4 रूट 3. चलो देखो जरा क्या हुआ. 4 root 3 minus 4 root 3 get cancelled. We are going with the option B, answer 14. एक चीज आपने याद रखनी है, जब भी आपके पास इस तरह का क्वेश्चन हो, ट्रिक देख लें हम कि 7 कोई नंबर प्लस रूट वाला नंबर हो, एनी नंबर प्लस रूट वाला नंबर, देन द आंसर विल ऑलवेज बी एडिशन ऑफ द नंबर, फर्स्ट नंबर. ठीक है, वेरीफाई भी करके देख सकते हो आप, अकॉर्डिंगली यू कैन गेट द आंसर. Let us do question number 17. हाँ जी धैर्य, अब देख लो आप कह रहे थे, मुझे पता नहीं चल रहा क्या है. This is, पहले मैं answers लिखूं options के, फिर explain करती हूँ. 3, 5, 4, 9. Statement is 256. When you do these kind of questions in exam, some of the students, they keep on doing calculation. Iska square kiya, isko four times likha and all that. But the intelligent students know that to solve the questions which are having the powers in it, exponent and powers is the laws of exponent and powers is the best way to solve these kind of questions. So can I apply any law of exponent? Basis same. Multiply ka sign. Powers will get added. So this is 256 raised to power 0.16 plus 0.09. This will be, इसको solve करेंगे, please don't close your notebooks. And what about 0.25 decimal हटा दो. अरे sitting at the window seat and looking outside throughout the period, very good. This is 25 over 100, 256, 1 by 4. आ गया एक्सपोनेंट का क्वेश्चन. अगर यहाँ 4 हो तो इसको किसी नंबर की 4 पावर लिखना पड़ता है. किसकी लिखें? 4 की पावर 4. 4 गेट 12 के मल्टीप्लाई होगा एक्सपोनेंट के लॉ से, गेट कैंसिल्ड एंड विद ऑप्शन वी विल गो सी ऑप्शन एंड द आंसर इज 4. राइट, चलो विल कंटिन्यू इट. Make the notes of the MCQ side by side, because in the end nobody is going to tell you that what kind of MCQs you will be having.